हाय फ्रेंड्स, आई एम योर विजय द ग्रेगेरियस गुरोसान। और आज वुमेंस इन में मैं आपको एक ऐसी लेडी से मिलवाऊंगा जिन्होंने कि हिस्ट्री लिखी है, ज्ञान ज्योति ग्लोबल स्कूल के प्रिंसिपल मिसेस रंजीत बेदी। तो मैम, जब आपने स्कूल शुरू किया, पहले तो कब स्कूल शुरू किया और क्या इसके पीछे सोच थी कि क्यों ये स्कूल बनाना है या आगे इसमें क्या करना है? मैंने ये स्कूल 1974 में स्टार्ट किया था। आई वॉज वर्किंग एज ए लेक्चरर इन गवर्नमेंट कॉलेज लुधियाना फॉर बॉयज़, एंड आई वॉज नॉट सेटिस्फाइड विद द बॉयज़ एंड देयर बिहेवियर, देयर वे ऑफ वर्किंग। सो वैन आई वॉज टीचिंग दैम, आई थॉट वी मदर इफ गिव मी द अभी गॉड गिव मी द चांस, आई विल स्टार्ट माई ओन स्कूल। तो जेड़ा मेरा स्कूल होएगा उन्हें च वैल डिसिप्लिन वैल बिहेव्ड सिटीजन फॉर इंडिया मैं देना चाहती सी। वंडरफुल थॉट। तो फिर कितों स्टार्ट किया, मतलब फंड्स कितों अरेंज किए, की प्लान किया? इस तरह से गवर्नमेंट नौकरी छोड़ के मेरे हसबेंड सर्विस करते सी, असी थोड़ा पैसा सी वह ला के असी स्कूल स्टार्ट किया। पहला साढ़े को दो बच्चे थे, तीन टीचर्स सी। okay. और धीरे धीरे करते स्कूल अज तुसी देख रहे हो ज्ञान ज्योति ग्रुप ऑफ एजुकेशन बन गया। तो परमात्मा की कृपा है। पर वंडरफुल, मतलब दो स्टूडेंट्स ते तीन टीचर, तो हुण की स्ट्रेंथ है टोटल? हुण साढ़े कोल अप्रोक्सीमेटली 1300 अबव स्टूडेंट्स ने, 1313 प्रेजेंट साड़ी पूरी स्ट्रेंथ है। तो जेडे टीचर्स ने 62 टीचर्स ने, एंड we are doing well and we are satisfied with the students. Or you have seen bhi matlab school is sonu kitte bhi discipline nahi milya, school tusi enter kitte hone ton lagda hona classes nahi lagya, par eh nahi je bacche andar classes vich baithe ne te teachers bade smartly kam karde ne, tusi ghar do bacche nahi pal sakde, oh inna khap paunde ne control nahi kar sakde। पर टीचर जेकर 30 या 35 स्टूडेंट्स लैके अंदर बैठा, इट मीनस टीचर्स के पल्ले कुछ है, टीचर्स उन्होंने अच्छी तरह मतलब मेनटेन कर रहा, तो बच्चे दे आर सिटिंग इन डिसिपलन एंड दे आर डूइंग देयर वर्क वेरी सिंसियरली। तो मैम, मैं अजकल आप नोटिस करते हैं कि बच्चे ज़्यादातर वर्चुअल गेम्स वाल ज़्यादा हो गए ने रादर दैन फिजिकल गेम्स, के वीडियो गेम ज़्यादा खेलते हैं या कंप्यूटर से ज़्यादा ने या सोशल नेटवर्किंग ज़्यादा करते हैं, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੋਗੇ ਕਿ ਵਟ ਸ਼ੁੱਡ ਦੇ ਡੂ ਕਿ ਉਹ ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਲੈ ਕੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਫੀਲਡ 'ਤੇ ਲੈ ਕੇ ਦੁਬਾਰਾ ਆਉਣ? ਦੇਖੋ, ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਬੱਚਿਆਂ 'ਚ ਜਿਹੜਾ ਐਨਰਜੀ ਲੈਵਲ ਹੈ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵੱਧ ਗਿਆ। ਆਈ ਡੋਂਟ ਨੋ ਵਾਈ, ਜਿੰਨੇ ਬੱਚਿਆਂ 'ਚ ਐਨਰਜੀ ਹੈ ਉਹ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਘਰ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀ ਯੂਟੀਲਾਈਜ਼ ਨਹੀਂ ਕਰ ਪਾਉਂਦੇ, ਇਸ ਕਰਕੇ ਬੱਚੇ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਵੱਡੇ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਅਤੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਤੋਂ ਅਲੱਗ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਨੇ, ਇਕੱਲੇ ਰਹਿਣਾ ਪਸੰਦ ਕਰਦੇ ਨੇ ਜਾਂ ਕੰਪਿਊਟਰ ਦੇ ਆਪਣੀਆਂ ਕੰਪਿਊਟਰ ਗੇਮਸ ਦੇਖਦੇ ਨੇ ਜਾਂ ਟੀਵੀ ਦੇਖਦੇ ਨੇ। ਅਸੀਂ ਪੇਰੈਂਟਸ ਨੂੰ ਇਹ ਰਿਕੁਐਸਟ ਕਰਾਂਗੇ ਵੀ ਸਾਰੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਇਹਨਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਦਿਨ ਵਿੱਚ 2-3 ਵਾਰੀ ਆਪਣੀ ਵੀ ਹੱਗ ਦੇਣ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਬੱਚਾ ਨਰਸਰੀ ਕਲਾਸ ਦਾ ਚਾਹੇ 12th ਕਲਾਸ ਦਾ, ਪੇਰੈਂਟਸ ਦਾ ਪਿਆਰ। ਔਰ ਸੈਕਿੰਡ, ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਐਨਰਜੀ ਹੈ, ਸ਼ਾਮੀ ਸਪੋਰਟਸ ਦੀਆਂ ਕਾਫੀ ਕਲਾਸਿਸ ਲੱਗਦੀਆਂ ਨੇ, ਸਪੈਸ਼ਲ ਕੋਚ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਫਿਜੀਕਲੀ ਫਿੱਟ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਤਾਂ ਕਿ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਦੋ ਫਾਇਦੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਇੱਕ ਤਾਂ ਬੱਚੇ ਫਿਜੀਕਲੀ ਸਟਰੋਂਗ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਇੱਕ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਟਾਈਮ ਹੈ ਜਿਹੜੀਆਂ ਗੇਮਸ ਖੇਡਦੇ ਨੇ ਕੰਪਿਊਟਰ 'ਤੇ ਜਾਂ ਮੋਬਾਈਲਸ 'ਤੇ, ਉਹਨਾਂ 'ਤੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਟਾਈਮ ਕਾਫੀ ਵੱਧ ਜਾਂਦਾ। ਵੰਡਰਫੁਲ। ਅਤੇ ਮੈਂ ਦੇਖਿਆ ਹੁਣ ਪਹਿਲੇ ਜਦੋਂ ਪਹਿਲੇ ਟਾਈਮ 'ਚ ਸਕੂਲ 'ਚ ਮੈਂ ਅਤੇ ਹੁਣ ਦੇ ਟਾਈਮ 'ਚ ਸਕੂਲ 'ਚ ਇੰਨਾ ਫਰਕ ਹੋ ਗਿਆ, ਪਹਿਲੇ ਕਮਿਊਨੀਕੇਸ਼ਨ ਗੈਪ ਬਹੁਤ ਸੀ ਪੇਰੈਂਟਸ ਅਤੇ ਟੀਚਰਸ ਜਾਂ ਸਕੂਲਸ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਹੁਣ ਮੀਡੀਅਮ ਆਫ ਕਮਿਊਨੀਕੇਸ਼ਨ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਹੋ ਗਏ ਨੇ, ਅਤੇ ਪਤਾ ਰਹਿੰਦਾ, ਪੇਰੈਂਟਸ ਵੀ ਇਨਵੋਲਵ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ ਅਤੇ ਇਨਫੋਰਮਡ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਸਕੂਲ 'ਚ ਕੀ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਬੱਚੇ ਕੀ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਅਤੇ ਟੀਚਰਸ ਵੀ ਇਨਵੋਲਵ ਅਤੇ ਇਨਫੋਰਮਡ ਰਹਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਘਰੇ ਬੱਚਾ ਕੀ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਅਤੇ ਇਹ ਬੱਚਿਆਂ ਵਾਸਤੇ ਠੀਕ ਹੈ ਜਾਂ ਫਿਰ ਇੱਦਾਂ ਕੋਈ ਬੈਡ ਇਫੈਕਟਸ ਵੀ ਹੈਗੇ ਨੇ? ਨਹੀਂ, ਇਹਦੇ ਕੋਈ ਬੈਡ ਇਫੈਕਟਸ ਨਹੀਂ, ਜੇ ਬੱਚੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਕੁਆਲਿਟੀ ਟਾਈਮ ਦਿੰਦੇ ਨੇ, ਇਸ ਤੋਂ ਉੱਪਰ ਤਾਂ ਦੁਨੀਆ 'ਚ ਹੈ ਹੀ ਕੁਛ ਨਹੀਂ। ਸਾਡੇ ਬੱਚੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਵਿਗੜਦੇ ਆ, ਅਸੀਂ ਸੁਸਾਇਟੀ 'ਚ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਬੱਚੇ ਬਿਲਕੁਲ ਅਲੱਗ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਜਾਂ ਗਲਤ ਰਸਤੇ 'ਤੇ ਚੱਲਦੇ ਨੇ, ਇਟ ਇਜ਼ ਬਿਕੋਜ਼ ਔਫ ਪੇਰੈਂਟਸ ਟਾਈਮ। ਪੇਰੈਂਟਸ ਕੋਲ ਟਾਈਮ ਹੀ ਨਹੀਂ ਆਪਣੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਕੁਆਲਿਟੀ ਟਾਈਮ, ਉਹ ਕੀ ਕਰਦੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਟਿਊਸ਼ਨ 'ਤੇ ਭੇਜ ਦਿੱਤਾ,
बच्चे ट्यूशन पढ़ा, स्कूलों गए ट्यूशन पढ़ ला, तू ये कर रहा वो कर रहा। वो जड़े बच्चे ने दे नीड द अफेक्शन लव ऑफ पेरेंट्स, जे सानू पेरेंट्स को इन्ना प्यार मिल जाए तो घरों बच्चा रज के जाए तो बाहरों तो वह कुछ नहीं खाता। ठीक है, जे बच्चे घरों माँ प्यो प्यार देंगे, माँ प्यो दे नाल अटैचमेंट रखे, उनकी हर एक एक्टिविटी नू वाच करेंगे, चाहे वह स्कूल दी है चाहे कुछ है, इट विल बी गुड, इट इज़ गुड फॉर टीचर्स आलसो। जेकर स्कूल बच्चे ने कोई गलत उन्होंने किसी ने हिट किया ज कुछ किया तो पेरेंट्स जेकर टीचर भी नहीं दसनगे ज प्रिंसीपल नहीं दसनगे, फिर साडा पुराना जमाना ही आ जाएगा भी जदों जी किता तो थप्पड़ लाए बच्चे चुप करा दिता। पर अजक वो जमाना नहीं, अजक बच्चों बड़े टैक्टफुली टैकल करना पैंदा है और बड़े लव एंड अफेक्शन नाल रखना पैंदा है। और कोई मैसेज देना चाहोगे तुसी? मैं सोसाइटी नू नहीं, मैं तो पेरेंट्स नू मैसेज देना चाहती हाँ, अपने बच्चों इन्ना प्यार करो कि बच्चों बाहर देखने की लोड़ ही ना पे, उन्होंने हर चीज़ हर टाइम तुहाडा चाहिए है। और खास करके जो बच्चे टीनएज विच हुंदे ने उन्होंने जिन्ना तुसी सोचते बच्चे का बर्थ होया है, असी बच्चे एक मिनट चो 40 days कल्ले नहीं छोड़ते। क्यों नहीं छोड़ते? भूत प्रेतों करके नहीं छोड़ते, सिर्फ असी बच्चे ने कहना तू दुनिया चाहिए वो यार विद जो, तो ये फीलिंग्स बच्चों सारी उम्र आनी चाहिए भी मेरे पेरेंट्स 24 hours मेरे नाल ने। तो मैं पेरेंट्स में यही रिक्वेस्ट करांगी, गिव लव एंड अफेक्शन टू योर किड्स, ताकि इन्ना प्यार दो बच्चे बाहर कोई गलत काम ना करन या गलत काम विच ना पैन। वंडरफुल थॉट्स मैम, थैंक यू वेरी मच। तो अज आप मिले मिसिस रंजीत बेदी जी, जो कि प्रिंसीपल ने ज्ञान ज्योति ग्लोबल स्कूल दे एक्सपीरियंस बहुत इन्होंने अपने शेयर किए ने, ते शी इज़ एक्सपीरियंस गवर्नमेंट जॉब छड़ के इन्होंने अपना प्राइवेट स्कूल शुरू किया ताकि बैटर एजुकेशन बच्चों दे सकन ते क्वालिटी ऑफ एजुकेशन इंप्रूव कर सकन बेसिकली। ते मेरे वास्ते बड़ा मोटिवेशन सी, ते आई गैस होर भी जड़े अपने फीमेल अपने काउंटर पार्ट्स ने या होर जड़े मेल ने जो सोचते हैं कि फीमेल शायद कुछ नहीं कर सकदियां, उन्हां वास्ते भी एक बहुत वधिया मोटिवेशनल इहो जिहे लोग ने जो मोटिवेट करते हैं, यही लोग ने जो समाज में कितने लैके जाते हैं, बच्चों को शिक्षा देते हैं, माँ प्यो शिक्षा देते हैं। तो जिदा कि इन्होंने मैसेज दिता है कि पेरेंट्स नू अपने बच्चों क्लोज लेना चाहिए, उन्होंने प्यार करना चाहिए, अफेक्शन देना चाहिए, ता ही वो बाहर जाके विगड़नगे नहीं, चंगे काम करेंगे। थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग आर शो, एंड यू कैन ऑलवेज कैच अस ऑन फेसबुक, ट्विटर एंड ऑल द सोशल मीडिया नेटवर्किंग साइट्स। दिस इज गुरु सान साइनिंग ऑफ, हैव अ ग्रेट वीक।